हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बताने वाले हैं कि जो हमारा इन्फिनिक्स फ़ोन है तो इन्फिनिक्स फ़ोन की कैमरा सेटिंग्स से आपका जो हमारे फ़ोन में फ़ोटो क्लिक साउंड है तो फ़ोटो क्लिक साउंड को आप कैसे ऑफ़ कर सकते हैं इन्फिनिक्स फ़ोन की कैमरा सेटिंग्स पे जाकर। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ में ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि फ़ोन के आइकन इस तरीके से शो हो रहे हैं, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही ऑल आइकन्स अपने आएंगे। फिर आपको क्लिक करना है कैमरा आइकन्स पे। देख सकते हैं कि जो कैमरा आइकन्स है इस तरीके से ओपन आएगा। तो जो हमारे फ़ोन में फ़ोटो क्लिक साउंड है तो फ़ोटो क्लिक साउंड को आप कैसे ऑफ़ कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि ये फ़ोटो क्लिक साउंड आ रहा है, तो इसको हम ऑफ़ करना चाहते हैं। तो ऑफ़ करने के लिए सबसे पहले आपको इस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के लिए आपको इस पर यहाँ से क्लिक कर देना है। तो जो फ़ोटो क्लिक साउंड है हमारे फ़ोन में ऑफ़ हो जाएगा। आप देख सकते हैं कि जब हम फ़ोटो क्लिक करेंगे तो कोई भी साउंड शो नहीं करेगा। देख सकते हैं कोई भी साउंड शो नहीं हो रहा है क्योंकि हमने इसको ऑफ़ कर दिया है। तो इस तरीके से आप फ़ोटो क्लिक साउंड को ऑफ़ करके फ़ोटो क्लिक वगैरह कर सकते हैं इन्फिनिक्स फ़ोन में। तो आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ में ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। और थैंक यू। नेक्स्ट वीडियो के लिए इंतजार करें।